अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साकिब टेक्नोलॉजी में आपको फिर से वेलकम कहते हैं। आज हम आपको देंगे बहुत ही ज़बरदस्त फ्रिज। जी हाँ, बहुत ही ज़बरदस्त फ्रिज जो चाइना की तरफ से आपको मुहैया किया जाएगा। जी हाँ, चाइना ब्रांड का बहुत ही उम्दा तरीन न्यू फ्रिज पाकिस्तान में अब आ चुके हैं, जिनकी 5 साल वारंटी हो रही है। जी हाँ, जिनकी वारंटी है 5 साल और न्यू इन्वर्टर टेक्नोलॉजी से तैयार करदा। जी हाँ, इन्वर्टर टेक्नोलॉजी से तैयार करदा है। इसमें बिल्कुल स्टेबलाइजर की जरूरत नहीं है। नो नीड फॉर स्टेबलाइजर। जी हाँ, स्टेबलाइजर की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आप जस्ट डायरेक्टली तौर पर बिजली से कनेक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल भी आपको स्टेबलाइजर की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि इसके साइज के हवाले से। इसका साइज बिल्कुल फुल है। जी हाँ, इसका साइज बिल्कुल फुल है। आप फुल लार्ज साइज में ये परचेज कर सकते हैं। इसकी कीमत के हवाले से भी मैं आपको आगाह कर देता हूँ। इसकी कीमत है सिर्फ और सिर्फ 13,000 रुपए। जी हाँ, इसकी कीमत है सिर्फ और सिर्फ 13,000 रुपए में। 13,000 रुपए में पाकिस्तान भर से आपको फ्रिज छोटा सा भी छोटा सा नहीं मिलेगा। मिनी फ्रिज जिसे कहते हैं वो भी 13,000 रुपए में पाकिस्तान भर से आपको नहीं मिलने वाला। लेकिन ये चाइना कंपनी की बहुत ही जबरदस्त ऑफर है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये ऑफर आज की बहुत जबरदस्त लगने वाली है। सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 13,000 रुपए में आप फ्रिज हासिल कर सकते हैं। ऑफर की मियाद जो है वो नजरअंदाज मत कीजिएगा। जी हाँ, ऑफर की मियाद बहुत सारे लोग जो है काफी पहले की वीडियोस देखते हैं और आज तक उस पर कमेंट्स कर रहे हैं। जिन जिन वीडियो पर लिखा हुआ है ऑफर की मियाद, तो उनकी ऑफर की मियाद होती है। ऑफर की मुद्दत जो है वो एक लिमिट होती है। जैसे ही ऑफर की मुद्दत आज से लेकर शुरू होगी, 3 हफ्ते तक इसकी मियाद है। 3 हफ्ते बाद इसकी ऑफर चाइना कंपनी के मुताबिक जो है खत्म होकर रह जाएगी। जी हाँ, 3 हफ्ते बाद ये 13,000 वाला फ्रिज जो है आपको नहीं मिलने वाला। 13,000 इसकी कीमत मैक्सिमम आपको बताते हैं 30 से 40,000 रुपए बढ़ जाएगी मजीद। जी हाँ, 50,000 रुपए तक इसकी कीमत हो जाएगी। ये एक बहुत ही जबरदस्त ऑफर है। जितने पाकिस्तानी आवाम है, जितने भाई हैं, जितने बहनें हैं, इस ऑफर से फायदा उठा सकते हैं। 3 हफ्तों का मौका है। जी हाँ, 3 हफ्तों के अंदर अंदर आप अपना ऑर्डर बुक करवा सकते हैं और अपने घर फ्रिज मंगवा सकते हैं 5 साल वारंटी के साथ। जी हाँ, 5 साल वारंटी के साथ आप खुद घर बैठे जो है ये मंगवा सकते हैं या खुद आकर करीबी शहर से खरीद सकते हैं। शहर की डिस्क्रिप्शन में तमाम डिटेल्स जो है वीडियोस में बाकायदा तौर पर इस फ्रिज की वीडियोस भी आप देख सकते हैं। ये लार्ज साइज है। इसमें बिग सिमुलेटर भी लगा हुआ है। इसमें डार्क सिमुलेटर भी लगा हुआ है। इसमें बहुत सारी जदीद जो है टेक्नोलॉजी के हवाले से इंफॉर्मेशन है, वो आप वीडियोस में देख सकते हैं। तो अब आपको बताते हैं कि इसकी वारंटी के हवाले से। जी हाँ, 5 साल इसकी वारंटी है। जिस तरह मैंने पहले आपको बता दिया है, 3 हफ्ते की मुयाद है। जी हाँ, जिस तरह बहुत बार जो है मैं कह रहा हूँ, मुयाद को, मुद्दत को जरूर नजरअंदाज मत कीजिएगा। जी हाँ, नजरअंदाज मत कीजिएगा। इसी के ऊपर गौर आपने करना है। 3 हफ्ते से पहले आज की डेट से लेकर अगले 3 हफ्ते से पहले आप अपना ऑर्डर बुक करवा सकते हैं। लेकिन 3 हफ्ते बाद जितने भी भाई इस वीडियोस को देखें वो बिल्कुल इस पर कमेंट्स मत कीजिएगा। जी हाँ, कमेंट्स करने का फायदा नहीं है। कमेंट्स हमें नहीं मिलेंगे। वो कमेंट्स आपके तमाम के तमाम कमेंट्स ज़ाया होंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आज की ये वीडियो आप लोगों को बहुत ज़बरदस्त लगी होगी। अगली वीडियो के लिए हमें इजाज़त दें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़। साकिब टेक्नोलॉजी।